जांजगीर के डभरा से आए प्रेमी जोड़े ने भूपदेवपुर में मुरारी पाली के नजदीक ट्रेन के सामने छलांग लगा दी। युवक की मौत हो गई है, वहीं लड़की के सर पर गंभीर चोटें लगी हैं, जिसके बाद अस्पताल में उसे भर्ती कराया गया है। पुलिस शाम तक दोनों की शिनाख्त करा पाई। पुलिस ने बताया कि सुबह रेलवे अफसरों से एक लड़का और लड़की के ट्रेन के सामने छलांग लगाने की सूचना मिली थी। पुलिस की टीम तत्काल मौके पर पहुंची, जहां लड़के का शव दिखाई दिया। वहीं पटरी से थोड़ी दूर लड़की अचेत अवस्था में पड़ी हुई मिली। पुलिस ने तत्काल एम्बुलेंस से लड़की को अस्पताल भिजवाया। दोपहर तक पुलिस मृतक और घायल युवती की पहचान नहीं करा पाई है। इसके बाद घटनास्थल से थोड़ी दूर बाइक खड़ी होने का पता चला था। खुदकुशी करने वाले युवक जांजगीर डभरा थाने के भजपुर गांव का भूपेंद्र निषाद है। वहीं घायल युवती का नाम पूनम निषाद है। अभी युवती के सर पर गंभीर चोट लगने के कारण उसकी हालत नाजुक है। छत्तीसगढ़ की सभी खबरें देखने के लिए देखते रहिए छत्तीसगढ़ एक्सप्रेस न्यूज। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।